অনলাইনে আপনাদের আপনাদের সকলকে স্বাগত আমি রয়েছি অযোধ্যা থেকে সরাসরি রাম মন্দিরের সামনে যে গেট যে তোরণ সেই তোরণ ইতিমধ্যেই ফুলে সাজিয়ে তোলা হয়েছে এবং যারা এই মন্দিরে কাজ করেছেন দীর্ঘদিন ধরে তাদেরকে আমি একটু পেয়ে গিয়েছি আহ आप लोग संगे टू पॉथिबल वो आप लोग कहाँ से आए हैं? मैं हम लोग यूपी से ही है मैं बांदा यूपी में बांदा डिस्ट्रिक्ट पड़ता है मैं बांदा से हूँ ये एमपी है एमपी से मेन डिस्ट्रिक्ट है ये ये उन्दी उन्दी आप लोग तो आप लोग तो ये हम लोगों को पता है कि पूरा कंस्ट्रक्शन वर्क जो एल ने किया है वो बहुत दिनों से चला है तो आप लोगों का वो अनुभव कैसा रहा वो अगर आप देखिए अनुभव हम जिस दिन से यहाँ पे मंदिर का कार्य स्टार्ट हुआ हम लोग उस दिन से है और आज तक है तो आज आप देख सकते हैं कि आज हमने पूरी भव्यता के साथ इस मंदिर का निर्माण कर दिया है प्रधानमंत्री जी राष्ट्र को समर्पित करने के लिए तैयार है इस मंदिर को कल मंदिर को राष्ट्र को समर्पित करेंगे तो एक भावना है लोगों को हमने देखा कि लोग यहाँ पर आने के लिए तरह से थे, लोग देख रहे हैं कैसे आप देख सकते हैं पूरा देश राम भक्ति में लीन है राम राम में हो चुका है हम अपने आप को फॉर्चुनेट एंड अब समझते हैं कि हम यहाँ पर आज अंदर है कार्य कर रहे हैं और हमने एक एक चीज यहां पे एंजॉय करी हुई है हमने एज अ टीम एल ने एज अ टीम काम किया हुआ है ये मंदिर बहुत चैलेंजिंग था बट वी आर एल हमें चैलेंजिंग जॉब करने की आदत है और हमने इस कार्य को पूर्ण किया है और रिजल्ट आप सामने देख सकते हैं अच्छा एक बात बताइए मंदिर के बारे में हमें बहुत सारे चीजें हमारे सामने आ रहे हैं जैसे कि ये मंदिर में कोई आयरन स्ट्रक्चर नहीं यूज किया गया है पूरा पत्थर का बना हुआ है ये कैसे बनाया क्यों मतलब क्यों इसको आयरन स्ट्रक्चर से नहीं बनाया गया पत्थर से बनाया गया ये पूरा चीज हम देखिए अगर किसी भी बिल्डिंग आप कोई भी बिल्डिंग यू देखते हैं बनती है उस बिल्डिंग में अगर मेटेरियल यूज होता है तो उस बिल्डिंग की एक लाइट होती है एक लाइफ के एक टाइम के बाद उसकी दीवारें गिरने लगती हैं छत में कुछ दरारें आ जाती है क्या होता है कि लेकिन हमने यहाँ पर नेचुरल मटेरियल यूज किया हुआ है पत्थर की कोई लाइफ नहीं होती है यहाँ पे हमने एक बहुत ही स्पेशल टाइप का जो सारी रिसर्च इंस्टीट्यूट है उन्होंने एक कॉन्क्रीट डिजाइन किया जिस कॉन्क्रीट से बेस बना बेस बनने के बाद स्टोन आया ग्रेनाइट आया ग्रेनाइट से हमने प्लिंथ बनाया फिर पिंक सैंड स्टोन से हमने पूरा मंदिर का स्ट्रक्चर कंप्लीट किया पत्थर की कोई लाइफ नहीं होती है हमने थाउजेंड ईयर्स का वारंटी दिया हुआ है कॉपर पिंस का यूज किया गया है सीमेंट स्लरी का यूज किया हुआ है मेल फीमेल ज्वाइंट सिस्टम में हमने हर पत्थर को एक दूसरे के साथ लगाया हुआ है तो पत्थर की एक लाइफ कोई लाइफ नहीं होती इसलिए हमने उसको थाउजेंड ईयर का वारंटी दिया हुआ है सर जैसे एक एक बस एक स्ट्रक्चर एक के ऊपर एक बनाया गया तो उसमें आप लोगों का क्या आ, आ, मतलब क्या सोच है कि ये कितना दिन चलेगा और कितना दिन रह सकता है ये तो जो डिजाइन कंसेप्ट है थाउजेंड ईयर लाइफ है जो स्टोन से प्लिन स्टोन है ये पूरा ग्राइंड स्टोन है बेंगलोर से है ए, ये क्या है मेल फीमेल के हिसाब से डिजाइन किया गया है तो एक लेर बाई एक लेयर लेके ऊपर लेके गया और जो जो टाइम पीरियड है हम लोगों का उससे पहले हम लोगों ने उसको कंप्लीट किया कितना समय लगा पूरा काम खत्म होने का अभी तो हमने जब से स्टार्ट हुआ है ये अभी लगभग ढाई साल में ये कंप्लीट कर लिया हम लोगों ने कितना डिफिकल्ट था इसे कुछ डिफिकल्ट नहीं है जब आप राम के नाम से सुबह शुरुआत होता है तो जितना भी हम लोग का टेंशन है कुछ है वो सब दूर हो जाता है और इतना ऊर्जा आता है बॉडी में कि चलो लगो राम की सेना पूरे काम पे लोग ये जो एक टाइमलाइन बनाया गया था कि 22 तारीख से पहले पूरा खत्म करना है तो ये कितना प्रेशर था आ, प्रेशर तो बहुत था लेकिन वो प्रेशर जो था हमने प्रेशर को रिलीज किया और उससे पहले ही काम कंप्लीट किया हम अभी कैसा लग रहा है पूरा खत्म ये तो अच्छा लग रहा है ये सर है हमारे ये पूरे टेम्पल के जो इंचार्ज जो है ये ही से सर हम आपसे जानना चाहते हैं पूरे टेम्पल के बारे में ये पूरा टेम्पल का जो विशेषत्व है इसका जो स्पेशलिटी है ये अगर आप हमें थोड़ा बता दें स्पेशलिटी तो फर्स्ट डे से ही है जैसे हमने फाउंडेशन किया है फिर उसके ऊपर प्लिंथ किया है पत्थर लगाया है तो स्पेशली कि ऐसी फाउंडेशन तो कभी मतलब इंडिया में ऐसे किसी मंदिर में नहीं बनी है कि जिसके अंदर हमने करीब डेढ़ लाख घनफुट का हमने क्यूबिक मीटर का जो कॉन्क्रीट बनाए लेयर वाइज के अंदर करीब छब्बीस हजार पत्थर भी लगाए हैं तो स्पेशली तो है आयरन नहीं लगा है इसके अंदर एक हजार साल के लिए हमने इसकी गारंटी दी है ज्वाइंट्स के अंदर हमने कॉपर पिन से कॉपर क्लैंप्स लगाए हैं और काम बहुत अच्छी तरीके से हमने इसको रेल एन तो बहुत सारे काम करते हैं पूरे देश भर में हमको पता है तो हमारे देश में बहुत सारे मंदिर है जो की बहुत सालों से बनाया गया है और बहुत खूबसूरती से बनाया गया है राम मंदिर इससे कितना अलग है देखिए और का तो डिज़ाइन जैसे है प्राचीन उससे हुआ है इसमें भी हमने जैसे पद्धति चलती आती है उसी हिसाब से किया है और इसके अंदर बहुत ज़्यादा केयर की गई है कि जॉइंट्स कैसे होने चाहिए पत्थर का साइज कितना होना चाहिए कौन सा पत्थर किस जगह कब लगाना है तो उस चीज़ का बहुत ख्याल रखा गया है और पत्थर के अलावा फाउंडेशन के अंदर क्या क्या करना चाहिए क्योंकि हमारी पूरी स्टडी जो एक्सपर्ट ने करी है तो पहले तो फाउंडेशन की स्टडी बहुत ज्यादा करी गई है फिर उसके बाद फाउंडेशन जब ऊपर आए तो पत्थर को कैसे हमको प्लेस करना है हमारे पास क्रेन्स थे इक्विपमेंट्स थे तो एल के पास काफी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर है अपने पास सब प्लांट एंड मशीनरी का तो उसके कारण हमको इसको टाइम लाइन को उसको अचीव करवा टोटल कितना वर्कर काम किया टोटल अगर देखेंगे तो करीब 4000 के आसपास तो हमारा मंदिर परिसर में और जितने भी स्ट्रक्चर बन रहा था 2000 हमारा जो वर्कशॉप थी जहाँ से पत्थर बन के आ रहे तो थो आप तो छह हजार के आसपास आप समझ सकते हैं कम से कम लेबर रही होगी अच्छा तो आप और एक चीज बताइए जो गर्भगृह है जिसके बारे में बात किया जा रहा है ये गर्भगृह तो मतलब बहुत ही अलग तरीके से बनाया है तो इसमें भी कोई अलग सा सोच काम किया है नहीं नहीं देखिए अलग सा क्या है की जो डिजाइन था इसके अगर गर्भ की बाल पूछेंगे तो करीब साढ़े फुट मोटी दीवारें हैं उससे पूरा गर्भगृह बनाया गया है जो हमारा घर है बीस फुट हाइट का वगैरह है उसके अंदर मकराना मार्बल का हमारा दो इंच और तीन इंच का मार्बल का क्लाइडिंग किया है, जिसमें तो खूबसूरत डिजाइन किया गया है, उसकी छत दो लेयर में डली है उसके अंदर भी हमारा मार्बल का बहुत बारीक काम किया गया बारीक तो, काम भी एल के आ... हम एल के थ्रू ही हुआ है सारा घर जितना भी काम है टेम्पल के अंदर एल के ही थ्रू हुआ है तो ये काम करने का अंदर इतने दिनों से काम करने का और आज काम खत्म होने का आपका आपका साथियों आपके साथ है अनुभव कैसा है अनुभव बहुत अच्छा अनुभव है इमोशन हो रहे हैं सब लोग जो हम काम कर रहे हैं आगे भी काम चलेगा ऐसा नहीं है काम तो भी हमें आगे और करना है लेकिन जहाँ पे है प्र, प्राण प्रतिष्ठा हुई है वो एरिया हमने कंप्लीट कर दिया है एक ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर कंप्लीट कर दिया है तो अनुभव में तो ऐसे है कि बहुत अच्छा लग रहा है कि सब काम कितना बाकी है काम कि देखिए अभी एक डेढ़ साल तो कम से कम यहाँ पे काम चलेगा मंदिर पहले कंप्लीट हो जाए परकोटा जो उसके चारों साइड है उसमें काम बहुत ज्यादा है मंदिर पूरा कंप्लीट हो गया मंदिर अभी नहीं हुआ अभी उसमें भी लगेगा सात आठ महीने कम से ऐसी सिर्फ गर्भ किया नहीं पूरा ग्राउंड फ्लोर कंप्लीट है पूरा ग्राउंड फ्लोर कंप्लीट है फर्स्ट फ्लोर का भी पूरा छत हमने कंप्लीट कर दिया जो काम बचा सेकंड फ्लोर पे काम बचा ये तीन फ्लोर की तीन तीन फ्लोर पे है वो स्टैगर्ड है आगे नीचे बड़ा है फिर ऊपर छोटा है फिर उसके ऊपर और छोटा है ये जब डिजाइन ये डिजाइन भी क्या आपकी लोगों का डिजाइन ये आर्किटेक्ट आशीष सोमपुरा जो सीवी सोमपुरा जी जो करते हैं उनकी तरफ से आया हुआ है बाकी जो एग्जी जो उसका स्ट्रक्चर एनालिसिस है वो सी एल ने किया है और जो एग्जीक्यूशन है वो एल ने पूरा किया है বহুত বহ সুক্রিয়া বহুৎ বহুত ধন্যবাদ আপন আমরা আহ কথা বলছিলাম যারা এই গোটা মন্দিরের যে স্ট্রাকচার সেই গোটা মন্দিরের স্ট্রাকচারে কাজ করেছেন এতদিন ধরে দীর্ঘদিন ধরে তারা কাজ সম্পূর্ণ করেছেন এবং ঠিক কি পদ্ধতিতে কিভাবে এই রাম মন্দির ধাপে ধাপে ধীরে ধীরে গড়ে উঠেছে খুব গুরুত্বপূর্ণ কিছু বিষয় যা সামনে এসেছিল সেই বিষয়ে আমরা জানার চেষ্টা করলাম যে এটি কোনো আয়রন স্ট্রাকচার নয় এটি একেবারেই সম্পূর্ণভাবে পাথরের তৈরি এবং যার সেলফ লাইফ হাজার বছর বলে দাবি করছেন নির্মাতারা আগামীকাল রাম মন্দিরের প্রাণ প্রতিষ্ঠা এবং তার আগেই গোটা রাম মন্দিরের সামনে যে তরণ সেই তরণকে সাজিয়ে তোলা হয়েছে ফুল দিয়ে এবং আপনাদেরকে আনন্দবাজার অনলাইনে আমরা আগেই দেখিয়েছিলাম যে এই যে গাঁদা ফুল সেই গাঁদা ফুল এসেছে পশ্চিমবাংলার বিভিন্ন প্রান্ত থেকে জগন্নাথ ঘাট থেকে রানাঘাট থেকে কোলাঘাট থেকে বিভিন্ন প্রান্ত থেকে ফুল নিয়ে আসা হয়েছে এবং এই মুহূর্তে এই যে সামনের যে রাস্তা রাম মন্দিরের প্রবেশ পথ সে এই মন্দিরের প্রবেশ পথwidetildeমধ্যে সাধারণ মানুষের জন্য বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে কারণ এখন শেষ মুহূর্তের যে প্রস্তুতি শেষ দিনের যে প্রস্তুতি সেই শেষ দিনের প্রস্তুতি চলছে পুলিশ রয়েছে নিরাপত্তা রক্ষীরা রয়েছে তারা এখানে ডিপ্লয়ড রয়েছে পাঁচ স্তरीय নিরাপত্তায় মুড়ে ফেলা হয়েছে গোটা অযোধ্যা শহরকে সেখানে এনএসজি রয়েছে ব্ল্যাক কাট রয়েছে তার পাশাপাশী প্রধানমন্ত্রীর বিশেষ নিরাপত্তা ব্যবস্থায় তারা রয়েছে র্যাফ রয়েছে এবং উত্তরপ্রদেশের পুলিশ রয়েছে সব মিলিয়ে প্রায় পঞ্চাশ হাজারের বেশি নিরাপত্তারক্ষী তারা এই এই গোটা রাম মন্দির চত্বর থেকে শুরু করে গোটা শহর অযোধ্যা শহর তারা নিরাপত্তা ব্যবস্থায় মুড়ে ফেলেছেন এবং সামনে যারা ভক্তরা রয়েছে আমি প্রিয়ঙ্ক একটু দেখাতে অনুরোধ করবো যে সামনে যারা ভক্তরা রয়েছে রামপথের ওপর তারা দাঁড়িয়ে রয়েছে এবং তারা ক্রমাগত আপনারা যদি এগিয়ে আসেন তাহলে আপনারা শুনতে পাবেন যে ক্রমাগত যেখানেই গান পাতবেন সেখানেই শুধুমাত্র রাম গান রামের নাম এবং রামের নামে জয়ধ্বনি অর্থাৎ একেবারেই আহ রাম যে রামের যে বলে রাম নারা সেই সেই ধ্বনি শুনতে পাওয়া যাচ্ছে জয় শ্রীরাম ধ্বনি শুনতে পাওয়া যাচ্ছে জয় সিয়ারাম ধ্বনি শুনতে পাওয়া যাচ্ছে এবং রাম গান বিভিন্ন জায়গায় মাইক লাগানো হয়েছে এবং যেমনটা ওনারা বলছিলেন যে মন্দির চত্বর এখনো পর্যন্ত সম্পূর্ণ নয় থেকে তেরো বছর আরো সময় লাগবে এই মন্দির চত্বরকে কমপ্লিট করতে এমনকি যে মূল মন্দির সেই মূল মন্দিরের কাজও এখনো বাকি রয়েছে নিচের যে গ্রাউন্ড ফ্লোর সেই গ্রাউন্ড ফ্লোরের কাজ সম্পূর্ণ গর্ভগৃহ যেখানে ইতিমধ্যে মন্দির স্থাপিত মূর্তি স্থাপন করা হয়ে গেছে স্থাপনা করা হয়ে গেছে তার স্নান আজকে সম্পূর্ণ হয়েছে এবং আমরা দেখতে পাচ্ছি যে সাধারণ মানুষ যারা রয়েছে তাদেরকে সামনে থেকে সরিয়ে দেওয়া যাতে ভিড় না জমে যাতে কোন রকমের বিশৃঙ্খলা হয় সেই জন্য সরিয়ে দেওয়া হচ্ছে এবং তার পাশাপাশি আগামীকাল ভিআইপিরা যারা আসবেন ভিআইপিদের যে এনসি সেই এনসিকে ক্লিয়ার করে দেওয়া হচ্ছে কারণ একের পর এক ভিআইপিরা তারা আসতে শুরু করবেন এখানে आगे निकल जाओ आप तेईस को तेईस को दर्शन तेईस को हमें जगह खाली करिए উত্তর প্রদেশ পুলিশের তরফ থেকে জানানো হচ্ছে যারা আসতে চান যারা রামলালাকে দর্শন করতে চান তারা তারিখে আসে উত্তর প্রশাসনের তরফ থেকে আগেই জানিয়ে দেওয়া হয়েছিল যে কুড়ি পর কুড়ি একুশ এবং বাইশ এই তিন দিন কোনো সাধারণ মানুষ এই অযোধ্যাতে থাকবেন না কারণ তারা অনুরোধ করেছিলেন যে সাধারণ মানুষের যারা ভিড় আহ যারা ভক্তরা হ্যাঁ হ্যাঁ আমাদেরকেও আস্তে আস্তে করার জন্য রাস্তা বলা হচ্ছে তার কারণ এখানে বিআইপি যে এন্ট্রি সেই এন্ট্রি রিহার্সাল শুরু হবে এবার করে এবং আগামীকাল প্রচুর পরিমাণে ভিআইপি এবং যারা গেস্টরা রয়েছেন যারা ইনভাইটিসরা রয়েছেন যারা ট্রাস্টের ইনভাইটিসরা রয়েছেন তাদের আসার কথা রয়েছে এবং যে কারণে সাধারণ মানুষের ভিড় সরিয়ে দেওয়া হচ্ছে এবং পুলিশের তরফ থেকে অনুরোধ করা হচ্ছে যে যারাই রামলালাকে দর্শন করতে চান তারা তেইশে জানুয়ারির পর আসুন আপনাদেরকে জানাচ্ছিলাম গর্ভগৃহের কথা গর্ভগৃহে ইতিমধ্যেই মন্দিরের যে মূর্তি মূর্তি স্থাপনা হয়ে গিয়েছে এবং তাকে স্নান করানো হয়েছে যেমনটা থেকে জানানো হয়েছে এবং আগামীকালের জন্য যে প্রস্তুতি যে পুজোর পর্বের প্রস্তুতি সেই পুজো পর্বের প্রস্তুতি চলছে আগামীকাল প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী তিনি নিজে রামলালার প্রাণ প্রতিষ্ঠা করবেন তার সঙ্গে অনেক পুরোহিতরা থাকবেন যারা বারাণসী লক্ষ্নৌ সহ বিভিন্ন জায়গা থেকে কাশি সহ বিভিন্ন জায়গা থেকে তারা এসেছেন ইতিমধ্যে অযোধ্যা শহরে এসে পৌঁছেছেন এবং অন্যদিকে এই যে রামলালের মূর্তি সেই রামলালের মূর্তিরও বিশেষত্ব রয়েছে এই রামলালের মূর্তিটি যে আহ অরুণ যোগীরাজ কর্ণাটকের শিল্পী তিনি তৈরি করেছেন এবং তিনটি মূর্তি কম্পিটিশনে ছিল সেই তিনটি মূর্তির মধ্যে এই মূর্তিটি সিলেক্টেড হয়েছে এবং সেই মূর্তিটি স্থাপনা করা হয়েছে ট্রাকে রামলালার মূর্তি নিয়ে আসা হয় এবং হনুমানগাড়ির মধ্যে দিয়ে যে ভক্তিপাত তৈরি করা হয়েছে সেই ভক্তিপথ যাওয়া হয় এবং সেখানেই আমরা দেখতে পাচ্ছি যে রাম মন্দিরের যে এন্ট্রি গেট সেই এন্ট্রি গেট আহ একেবারে বন্ধ করে দেওয়া হয়েছে এবং সাধারণ মানুষের প্রবেশ যেমন এখানে নেই তেমন এই গোটা এলাকাটি পুলিশি নিরাপত্তায় মুড়ে ফেলা হয়েছে কেবলমাত্র সংবাদ মাধ্যম ছাড়া আর কাউকে এবং যারা অবশ্যই যারা শাস্ত্রের লোক এবং শাস্ত্রের ইনভাইটি রয়েছেন তারা ছাড়া আর কাউকেই এই চত্বরে থাকতে দেওয়া হচ্ছে না সামনে আমি প্রিয়ঙ্করকে বলবো যে ব্যারিকেডটি রয়েছে সেটি আপনাদের দেখানোর জন্য সেই ব্যারিকেটটি দিয়ে কেবলমাত্র শাস্ত্রের লোক এবং যারা মন্দিরে কাজ করছেন তারা ছাড়া আর কাউকে ভেতরে ঢুকতে দেওয়া হচ্ছে না প্রস্তুতি শেষ মুহূর্তের একেবারেই চলছে এবং আনন্দবাজার অনলাইনে আমরা অযোধ্যায় রয়েছি আপনাদের সঙ্গে কথা বলেলাম তাদের সঙ্গে যারা এই গোটা মন্দিরের কাজের সঙ্গে দীর্ঘদিন ধরে যুক্ত ছিলেন আরও অন্যান্য সমস্ত গুরুত্বপূর্ণ খবর অযোধ্যা থেকে আমরা দেখব আমার সঙ্গে আমার সহকর্মী নীলঙ্কর রয়েছে আমি প্রচোধা আপনাদের সঙ্গে রয়েছি অযোধ্যা থেকে সঙ্গে থাকুন দেখতে থাকুন আনন্দবাজার অনলাইন ধন্যবাদ Yeah. you.